हाँ जी बोलिए, क्या प्रॉब्लम था आपको पहले यहाँ आने से? जी, आने से पहले मेरे को करीब 2-2.5 साल से एलर्जी की शिकायत थी। डस्ट जी। एलर्जी और अपने खट्टा नींबू जी दही बिल्कुल नहीं बन जमता था। अगर जी। कहीं दावत में फंक्शन में भी खा लिए तो फौरी गाय 5-10 मिनट में क्या छींका चालू हो जाती थी। और कई दफ़ा मैं मेडिकल पे भी बतलाया, बहुत सी जगह बतलाया था। जी गोलियां भी खाया महीना, फिर गोली जैसा इस्तेमाल करते थे फिर फर्क होता था थोड़ा बहुत, जैसा गोली छोड़े फिर बाद में फिर वही शिकायत आती है। जी फिर क्योंकि ज़्यादा गोलियां भी खाने से क्या है साइड इफेक्ट होता है, गोलियां भी इस्तेमाल नहीं करता था। जी। पर अब सर्दी के बाद क्या है वही से चलाता था मैं। फिर जैसा आपका एड्रेस मिला मेरे को, हमारे भाई पहले आपके पास आए थे जी तो नो बतलाए फिर मेरे को, तो मैं भी एक मरता आगे देखेंगे और फिर आपके पास आया मैं। जी आपके पास आगे जब फर्स्ट टाइम में डोज लेके गया यहाँ से जी तो थोड़ा बहुत रिलीफ हुआ। फिर बाद में 2-3 मतलब जी जैसा 20 दिन के गोलियां थे आपके, जी ऐसे गोली में करीब 4 या 5 दफ़ा खाया मैं। जी। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह अभी 2-2.5 महीने हो गए, कोई शिकायत नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। जी। यानी मेरे दवाई छोड़ने के बाद भी अभी तक कुछ प्रॉब्लम नहीं आया? कोई प्रॉब्लम नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। 2 से 2.5 महीने हो गए आपके दवाई छोड़ के मैं, जी और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक कोई शिकायत नहीं है। और जैसे बीच में रमजान भी आया था जी उसमें भी क्या है फ्रूट वगैरह, ठंडे पानी, जी खट्टा नींबू अपने क्या बोलते हैं, जी लस्सी वगैरह सब भी अल्हम्दुलिल्लाह जी। कोई शिकायत महसूस नहीं हो रही थी। अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। ये गोलियों से बहुत फायदा हुआ मेरे को, 100% आया अल्हम्दुलिल्लाह, पूरा बिल्कुल फायदा हुआ। जी। एलर्जी में क्या क्या तकलीफें होती थी आपको? एलर्जी में सब मेरे को छींक ज्यादा आते थे। जी हालांकि मैं इलेक्ट्रिशियन साइड काम करता हूँ। डस्ट की एलर्जी बोला तो वो मट्टी से कुछ नहीं होता था, जो जी। घर के अंदर जो जालों से, उससे होता था। ओके। अब जैसा बात दफा हम कूलर भी कई साइड पे जी मेंटेनेंस काम पे कूलर भी अगर छीलिए काम कर रहे हैं जी। तो उसमें जो डस्ट रहता है उससे बहुत खतरनाक वो छींका चालू हो जाती है। जी। तो वो बहुत डेंजर था मेरे लिए। और किससे अक्सर होता क्या था? है मैं रात में भी सोता वक्त क्या है फैन को कम करता है, यानी तो पूरा मुंह को ओढ़ लेके सो जाता था। अच्छा, पूरा कवर कर लेते? क्योंकि बेडरूम में भी क्या है डस्ट आया बैठ जाता ना जी। अगर 3 से 4 महीने हो गया फिर साफ नहीं करे तो वो क्या है मेरे को और ज्यादा जी तकलीफ होती थी उससे डस्ट से। जी तो मैं अक्सर क्या है 2-3 महीने में तो साफ करता, मैं खुद कर लूँगा। जी अगर नहीं करे कभी तो उससे और ज्यादा शिकायत होती थी। जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी जैसे आपके गोलियां इस्तेमाल करें जी। बिल्कुल फायदा हुआ बहुत। अभी टोटली आराम है? कुछ टोटली आराम तकलीफ नहीं है, कुछ प्रॉब्लम नहीं? नहीं कुछ भी नहीं है। नहीं तो मैं अब इतनी देर बात करूँ ना आपसे, जी इतनी देर में भी कुछ छींक भी आती थी यार, नहीं तो आँख में नाक में से पानी भी निकलता जी। था। यानी बात भी ज्यादा नहीं कर सकते थे आप? हाँ छींक आ जाना, नाक में से पानी जाना। खुद ब खुद क्या है जरा नाक के अंदर क्या गुलगुली होती थी जिससे क्या छींक चालू हो जाती थी। जी। अब छींक आए तो कंटिन्यू 5-6 आते थे, ओके। कम से कम 5-6 तो आते थे। जी। ओवरऑल और आप? उसमें क्या है हिल जाता था मैं, एक तो दिमाग में क्या है थोड़ा वो होता था। जी। और अक्सर क्या है शिकायत सर में दर्द भी होता था, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी शिकायत सर में भी दर्द कम जी है? हाँ। ओवरऑल अभी होम्योपैथी लेने से आप टोटली सेटिस्फाई है? हाँ टोटली सेटिस्फाई अल्हम्दुलिल्लाह। ओके ठीक है, बस इतना ही था आपको? जी हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू।